नमस्कार साथियों, आज फिर हम एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। सर्दी की ऋतु है, यानी सर्दी आ रही है। अक्सर हम सभी को बुखार, खांसी, जुकाम ये बनता जा रहा है। तो हमें क्या करना चाहिए? क्योंकि हम देख रहे हैं अंग्रेजी दवाओं के बहुत ही ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट है और वो ठीक भी नहीं कर रहे हैं। तो हमें क्या करना चाहिए अगर हमें बुखार, खांसी या जुकाम हो गया है? तो एक ऐसी साधारण सी चीज़ मैं आपको बताऊँगा कि सभी के घर में उपलब्ध होती है और उसका प्रयोग करेंगे तो न खाँसी रहेगी, न जुकाम रहेगा और न ही बुखार बनेगा। हाँ, अगर जुकाम के कारण श्वास की भी गति बढ़ गई है, यानी श्वास के रोगियों का श्वास बढ़ गया है, तो भी अगर इसका प्रयोग करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना ज़्यादा, सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको जो गेहूँ के आटे का छानस होता है ना, 1 चम्मच वो छानस ले लीजिए और उसमें 1 काली मिर्च डाल दीजिए और उसमें 4 मुनक्का डाल दीजिए और उसका काढ़ा बना लीजिए। काढ़ा कैसे बनाते हैं? यानी 1 गिलास पानी डाल दिया, उबलते-उबलते जो चौथाई रह गया, तो छान करके उस चौथाई को पी जाइए। न खाँसी रहेगी, न जुकाम रहेगा और न ही बुखार बनेगा और ना ही श्वास की वृद्धि होगी, ना कोई साइड इफ़ेक्ट होगा। क्योंकि यह वह काढ़ा है जो आपके शरीर की गर्मी को दूर करके, कफ को पतला करके बाहर निकाल देगा और सदा के लिए आपके बुखार को दूर करके आपके अंदर एनर्जी देगा, क्योंकि इसमें मुनक्का है, वो ताकत देता है। काली मिर्च जो है वो डाइजेस्टिव है, जो कफ का बनना बंद करेगी। और गेहूँ का छानस जो है वह बहुत ही ज़्यादा पायरेटिक है, यानी जो एलर्जिक रोगों को दूर करता है। तो ये काढ़ा बना के क्या प्रयोग कीजिए। ऐसी वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। आपको कोई भी समस्या अगर हो तो कमेंट्स करना, उनका जवाब मैं दूँगा आपको। और अधिक जानकारी के लिए टी स्क्रीन के नीचे जो आप नंबर देख रहे हैं, किसी भी नंबर पर फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए। मैं आपसे आपके रोग का सही कारण जान करके आपको सदा के लिए ठीक किया जा सकता है। जय भारत, जय भारत।